हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम करेंगे अनबॉक्सिंग और देंगे हमारे फर्स्ट इंप्रेशंस ऑफ Realme C15 डिवाइस। सो चलिए शुरू करते हैं। सो चलिए गाइस, करते हैं इसको अनबॉक्स। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि फ़ोन के बाहर की तरफ क्या क्या है, बॉक्स पे क्या क्या था। सो इसके लिखा है कि 6000 mAh बैटरी, 13 MP क्वाड कैमरा, 18 वाट क्विक चार्ज और 16.5 इंच यानी मिनी टॉप फुल स्क्रीन। तो चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या था। ये खोल रहे हैं हम बॉक्स। ओके, सो फर्स्ट वेलकम लेटर, कुछ डॉक्यूमेंटेशन क्या है इसके अंदर, और ये आता है हमारे साथ सिम कार्ड टूल साइड पर। ये है हमारा फ़ोन, अभी इसके बारे में बात करेंगे। और क्या कहते हैं देखते हैं दोस्तों, ये रहा हमारा 18 वाट चार्जर, और ये माइक्रो USB केबल। चलिए दोस्तों, अब खोलते हैं फ़ोन। दोस्तों इसमें ना दो कलर्स आते हैं, और जो हमारे पास जो वेरिएंट है ये है मरीन ब्लू, 3GB रैम और 32GB इंटरनल वाला। अब चलिए दोस्तों देखते हैं फ़ोन के बाहर की तरफ। सो सबसे पहले स्पीकर ग्रिल, चार्जिंग स्लॉट, ये रहा 3.5mm जैक, इस साइड कुछ नहीं, सिम कार्ड ट्रे, नो नॉइस कैंसलिंग माइक, और इस साइड पर वॉल्यूम रॉकर अप एंड डाउन बटन एंड पावर बटन। और हम सिम कार्ड ट्रे की बात करेंगे तो इसमें आता है ट्रिपल क्रॉस सिम स्लॉट डेडिकेटेड वाला। दोस्तों जब तक फ़ोन सेटअप नहीं हो जाता, अगर आपको हमारी अनबॉक्सिंग की वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि हमारे और भी वीडियोस आप तक पहुंच जाए जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं। चलिए गाइस, अब बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस की तरफ। इसमें आता है 6.52 इंचेस का IPS LCD डिस्प्ले विद 60 Hz रिफ्रेश रेट, MediaTek Helio G35 प्रोसेसर, अप टू 4 GB ऑफ रैम एंड 64 GB ऑफ इंटरनल स्टोरेज। और अगर कैमरे की बात करें तो इसमें क्वाड कैमरा सेटअप है, 13 MP का प्राइमरी कैमरा, 8 MP का अल्ट्रा वाइड, 2 MP का मैक्रो एंड 2 MP का डेप्थ कैमरा। और अगर फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो इसमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आता है। दोस्तों मैं कुछ कैमरा के सैंपल्स बता रहा हूँ, मैंने ज़्यादा कुछ ली नहीं है। आप बताइए मुझे कमेंट्स में कि कैमरा के सैंपल्स कैसे हैं। अगर OS के बारे में बात करूँ तो इसमें आता है Android 10 आउट ऑफ द बॉक्स ऑन टॉप ऑफ Realme UI। और अगर बैटरी की बात करूँ तो इसमें आती है 6000 mAh की बैटरी विद 18 वाट फास्ट चार्जर इन द बॉक्स। अगर सेंसर्स की बात करूँ तो इसमें आते हैं सभी सेंसर्स इंक्लूडिंग फिंगरप्रिंट सेंसर, रियर माउंटेड, और फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी फास्ट है इसमें। अब चलिए बात करते हैं कि मुझे क्या लगता है। दोस्तों अगर आप कोई मोबाइल 10,000 के अंदर के प्राइस रेंज में देख रहे हो तो आप Realme C15 डिवाइस को डेफिनेटली एक बार देख सकते हैं। इस डिवाइस में ऑलमोस्ट सभी चीज़ें कवर अप की गई हैं, जैसे अच्छी बैटरी, फास्ट चार्जिंग एंड सभी सेंसर्स के साथ। सो गाइस, ये थी हमारी अनबॉक्सिंग की वीडियो। और जो इस वीडियो में अनबॉक्स हमने किया है ये 3GB रैम और 32GB रोम वाला वेरिएंट है। अगर आपको 4GB 64GB वाला वेरिएंट चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, आप जाकर ख़रीद सकते हैं।
प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन जाके चेक कर सकते हैं। सो गाइस, आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन बजाइए, ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं।